कैलाश पर्वत की बर्फीली चोटी पर सितारों के चंद्रमा और शिव जी की जटाओं से बहती गंगा के नीचे भगवान शिव शांत ध्यान में बैठे। त्रिशूल उनके पास रखा है। देवी पार्वती हिमालय की पुत्री जैसी दिव्य आभा वाली प्रेम से उनके पास झुकी हैं। पार्वती कहती हैं, हे महादेव, जिनकी एक झलक से अज्ञान का पाला तीनों लोकों में पिघल जाता है, आपके नेत्र ही वह दो ज्वालाएं हैं जो प्रभात और सायंकाल को जन्म देते। पर इस शांत घड़ी हमारे मिलन की मेरे हृदय में एक सरगम उठ रहे। क्या मेरे ये हाथ जो ताज़े कमल की पंखुड़ियों जितने कोमल हैं, पर हिमालय की अग्नि में तपे, एक पल के लिए आपके दर्शन को ढक दे, क्या तब भी ब्रह्मांड आपका नाम गुनगुनाएगा, या देवता भी आश्चर्य से ठिठक जाए? शिव कहते, ओ माँ, मेरी अनंत आत्मा की जो तुम्हारा स्पर्श की सृष्टि का संपदन है, खेल भुलाए तो आंखें ढक दो। तुम्हारी इस लीला में वह अदृश्य सूत्र छिपा जो प्रकाश और अंधकार को एक अनंत नृत्य में बुनता। पर याद रखना, छोटी सी भी ग्रहण अज्ञात तारों को जन्म दे सकती। पार्वती हंसती हुई शिव जी की आंखों को अपनी हथेली से ढक देती। तुरंत कैलाश पर घोर अंधकार छा जाता है। शिव जी की भौं पर दिव्य पसीने की एक बूंद बनती और जमीन पर गिरती। उससे एक अंधा शिशु काला और प्रचंड जन्म लेता है और शून्य में रोने लगता है। पार्वती हाथ हटा लेती है, प्रकाश लौट आता है। पार्वती हक्की बक्की होकर कहती, प्रभु, आपके साथ सारा संसार अंधा हो गया। हमारी इस लीला से अंधकार का कौन सा बालक जन्मा? शिव जी आंखें खोलते हुए तीसरा नेत्र हल्का चमकता हुआ कहते, डरो मत पार्वती, ये आत्मा हमारे पवित्र मिलन से अंधकार में जन्मे। वह अपना मार्ग खुद तय करेगा। अंधा होने पर भी कष्टों से सत्य को देखेगा। ब्रह्मांड ने अब उसे अपना लिया। दिव्य वायु उस शिशु को असुर लोक की ओर ले जाती। शिव जी हिरण्याक्ष को दर्शन देते। हिरण्याक्ष, तुम्हारा तप मुझे स्पर्श कर गया। इस बालक को ले जो हमारे दिव्य खेल से जन्मा है। इसे अपना पुत्र समझकर पालो। इसका नाम अंधक होगा। अंधकार में जन्मा और इसके माध्यम से धर्म के छिपे सबक प्रकट होंगे। हिरण्याक्ष गहरा प्रणाम करते, महान सहारण करता, मैं इसे श्रद्धा से स्वीकार करता। ये आपके तेज से मेरे राज्य पे शासन करे। समय बीतता, अंधक का व्यसक मासल काला रंग बंद आंखों पर भी कच्ची शक्ति विकीन करता हुई कांटेदार असुर कवच पहने तीव्र तपस्या कर रहा है। ब्रह्मा चार मुख वाले कमल पर शांत बैठ कहते हैं, अंधक, तुम्हारा तप स्वर्गों को हिला रहा। वर मांगो, पर याद रखना, कोई भी शक्ति कर्म के चक्र से बच नहीं सकती। अंधक, तूफानी हवा जैसी गरजती आवाज में, हे सृष्टिकर, मुझे हर किसी से अजयता दे दो, सिवाय उस एक के जिससे मेरा असली जन्म हुआ है। कोई शस्त्र, कोई देवता, कोई बल मुझे नहीं मार सके जब तक वह स्वयं दया ना करे। इससे मैं तीनों लोगों को जीत लूंगा और अपने रक्त का हक हासिल करूं। ब्रह्मा, ऐसा ही हो, पर घमंड सबसे अंधा पड़ता है। अंधक शक्तिशाली होकर उठता है। उसकी अंधी दृष्टि भविष्य को भेद रही होती।
अंधक उठते हुए अंधेरी बोक से गूंजती आवाज में, मेरे छाया के सिपाहियों, ब्रह्मा के वरदान से मैंने देवताओं को कुचल दिया, तारों को अपनी इच्छा पर झुकाया और तीनों लोगों को अपने चरणों की चौकी बना लिया है। पर एक रतन अभी भी मेरी मुट्ठी से बाहर है, कैलाश पर रहने वाली वह देवी पार्वती जो अनंत रात के बाद की पहली ज्योति जैसी चमकती है। वह मेरे बगल में रानी बनकर बैठेगी। अपनी कृपा मेरे जन्म में बुनी गई, अब वह मेरे अंधकार से मेरी हो। मंत्री कांपते हुए, महाराज, वह शिव जी की अनंत पत्नी है, उस परम योगी की जिनका त्रिशूल सारी माया का अंत कर देता है। उन्हें पाने की कोशिश करना ही चक्रों का अंत बुलाना है। अंधक गरजती हंसी के साथ, शिव जिसकी छाया से मैं निकला हूं, उन्हें आने दो। मेरी अंधी आंखें उनके तीसरे नेत्र से भी साफ देखती हैं। कैलाश की ओर कूच करो, वह देवी मेरी होगी या पर्वत खुद रोएगा। उसकी सेना गरजती हुई कैलाश की ओर बढ़ती। शिव शांत पर पृथ्वी हिलाने वाली आवाज, अंधक, हमारे पवित्र खेल से जन्मे बालक, तुम अहंकार के गहरे गर्भ में बहुत दूर चले गए। तुम्हारा विजय का मार्ग यहीं समाप्त होता। उस स्तोत्र को पहचानो जिससे तुम उठे हो, नहीं तो अंधकार में हमेशा खोए रहोगे। अंधक प्रचंड हमला करते हुए, शस्त्र टकराते हुए, आप मेरे पिता नहीं, केवल मेरे सिंहासन और मेरी रानी के बीच की बाधा हो। पार्वती का प्रकाश मजबूत का हक है। शस्त्र पर दिव्य टकराव, शिव योगी लालित्य से बचते हुए फिर त्रिशूल उठाकर अंधक को छाती में बेधते हुए ऊपर उठा लेते। रक्त बहता है पर मृत्यु नहीं आ, केवल बेधने वाली अनुभूति। अंधक त्रिशूल पर सांस लेते हुए अचानक स्पष्टता से टूटती आवाज में, ये पीड़ा पर्दा जला रही है। आप वही स्तोत्र हो जिसे मैं अंधेपन में ढूंढ रहा था। पार्वती तो सबकी माता है और मैं एक मूर्ख जिसने छाया को कब से समझ लिया। क्षमा करो महादेव, इस अंधी आत्मा को अब आपके चरणों में सेवा करने दो, ना कि अंधकार में राज करने दो। शिव त्रिशूल धीरे से नीचे करते हुए, करना बहाती हुई, उठो मेरे पुत्र, तुम्हारे पश्चाताप ने अंधकार को धो दिया। अब से तुम मेरे गण बनोगे, धर्म के रक्षक, भक्ति की आंख से वह देखोगे जो अंधापन पहले छुपाए था। पार्वती शांत गरिमा से उतरते हुए, इस प्रकार गहरे अंधकार भी अनंत ज्योति में लौट आते। हमारी लीला पूर्ण चक्र में आ अंधक रूपांतरित होकर शिव की दिव्य सभा में एक चमकदार सेवक के रूप में शामिल हो जाता। युद्ध भूमि पर शांति के फूल खिल उठते।